माय नेम इज़ मोहम्मद मदनी। आई एम फ्रॉम इंदौर एंड मेरे को नोज़ की प्रॉब्लम थी। मेरी वन साइड की हड्डी इस तरफ की बड़ी हुई थी, तो मेरे को सांस लेने में प्रॉब्लम होती थी। तो मैंने डॉक्टर सर को बताया, तो सर ने ऑपरेशन के लिए बोला था। तो ऑपरेशन हुआ, तो उसके बाद मेरी नाक इस तरफ की पूरी नॉट ठीक हो गई और इधर से मेरे को अब सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एकदम बराबर सांस आती है, पहले से बहुत बेटर फील होता है। और टेढ़ी भी थी आपकी नाक? हाँ, नहीं, टेढ़ी थोड़ी सी हाथ से टेढ़ी थी, तो शेप वगैरह सब एकदम स्ट्रेट हो गई है, नाक एकदम बढ़िया हो गई। आपको अच्छा लगता है? यस मैम, अच्छा लगता है। घर पे सबको अच्छा लगता है? हाँ, घर पर सबको अच्छा लगता है। अभी कोई सांस लेने में प्रॉब्लम? अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है। और यहाँ पे आपको सब ठीक लगा? यहाँ पर सब ठीक है, स्टाफ वगैरह सब अच्छा है।